अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ आप लोग भी सब खैरियत से होंगे। काफ़ी दिनों बाद मैंने सोचा आज मैं आई हूँ मवेशी मंडी, तो चलो क्यों नहीं अपने वीवर्स के साथ व्लॉग शेयर करूँ। जी तो गाइस मैं आ चुकी हूँ मंडी। स्क्रीन पे तो बहुत ज़बरदस्त गायें नज़र आ रही है। बहुत मज़ा आने वाला है, बहुत मज़ा आने वाला है इंशाल्लाह। ये हम थर्ड टाइम आए, अब कैसे आएंगे तो इंशाल्लाह पसंद करके गाय लेकर जाएंगे इंशाल्लाह। तो गाइस फाइनली मंडी में पहुंच गए। ये अब हम करेंगे मज़े। चलो मंडी चलो। बोले जानवर तो बहुत से लोग लेने आ रहे हैं। ओहो, ये तो फुल तैयारी के साथ आएगा। लोग तैयारी के साथ भी आए। गाय लेनी है एक, और गाड़ी में अफराद होते हैं 50। 1 2 3 4 5 6 7 8। ये खुशी है। ओ माय गॉड, खुशी है, खुशी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। इंसानों से बेहतर, वैसे इंसानों से बेहतर है कि जानवरों से मोहब्बत कर लो। इंसान धोखा देते हैं, जानवर धोखा नहीं देते। जी जो मेरी बात को एग्री करता है वो कमेंट लाजमी करे। जो बात है तो वीवर्स ये देखें, आफरीदी कैटल फार्म आ चुका है। इंशाल्लाह अब हम बस अंदर जाएंगे, फिर देखते हैं कि कैसे जानवर हैं आफरीदी कैटल फार्म के। माशाल्लाह माशाल्लाह, ब्यूटी, वाइट ब्यूटी, माशाल्लाह हसीन। वीवर्स ये आफरीदी कैटल फार्म है। आफरीदी कैटल फार्म में माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत हसीन जानवर हैं, बहुत हसीन कि बस यहाँ मैं पिघल गई हूँ। और ये हमारा बासिल भी आया है भाई। बहुत हसीन जानवर हैं यहाँ पर। बिलाल भाई देख लें कहीं आपको मार दे। यहाँ पर देखें वीवर्स, देखें यहाँ बहुत मज़ा आ रहा है, लेकिन मुझे बहुत डर लग रहा है। मैं गई अंदर और बाहर आके खड़ी हो गई। हमसा और कमल आपी को तो भाई डर नहीं लगता है, ये नहीं डरती हैं, बिल्कुल अंदर जाके खड़ी हुई हैं भाई। आफरीदी कैटल फार्म। काव वॉकिंग हो रही है यहाँ पे माशाल्लाह माशाल्लाह। ये बहुत प्यारी हसीन सी काव है। अभी यहाँ पर आएगी तो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। ये तो बहुत गुस्से में भाई। आफरीदी कैटल फार्म का सबसे गुस्से वाला जानवर है ये। इसका गुस्सा नहीं ख़त्म हो रहा है। डाल्फा ब्रांड्स स्टोर, यहाँ पे भी माशाल्लाह बहुत प्यारे प्यारे जानवर हैं। ऐसा नहीं है अच्छे नहीं है, लेकिन आफरीदी कैटल फार्म में ज़्यादा खूबसूरत है। बहुत खूबसूरत हैं यहाँ पर अच्छे जानवर आए हुए हैं। काव बहुत प्यारी हैं, हसीन सी हैं। हमसा और कमल आपी तो भाई नहीं डर रही हैं, वो बहुत आगे हैं। मैं गई थी बासिल को लेके, लेकिन बासिल तो नहीं डर रही, लेकिन बासिल की आपी इतना डरी कि ये वापस भाग के आ गई। तो वीवर्स हम लोग तमाम कैटल फार्म एंजॉय करके घूम के आ गए। अब हम लोग आए मवेशी मंडी की साइड पे, लेकिन यार बहुत ज़्यादा महंगी है मंडी इस दफ़ा, बहुत ज़्यादा महंगी है। छोटी छोटी सी गायें तकरीबन 1 मन जिसमें गोश्त है ना, वो आप यकीन करें 180 अभी हम लोगों ने देखी 180 की। और यहाँ पर भी है गायें, लेकिन बहुत ज़्यादा महंगी है मंडी। बस अल्लाह पाक आसानी करे, ऐसा कुछ मामलात कर दे कि जो कुर्बानी करते थे हर साल अल्लाह पाक अब भी वो कुर्बानी करें। बहुत ज़्यादा महंगी हुई है मंडी। जी
तो वीवर्स अब हम लोग मंडी से निकल गए थे, बहुत ज़्यादा रात हो गई है, मैक्सिमम 3 बज चुके हैं, लेकिन सौदा नहीं बना। बकरे भी बहुत महंगे हैं, गायें भी बहुत महंगी है, बस अल्लाह पाक सबको इस्तिताअत दे कि वो कुर्बानी करें। और ये देखें मौसम तो खैर बहुत प्यारा हो रहा है, बहुत प्यारी हवा चल रही है, मज़ा आ रहा है, सुकून मिल रहा है। यकीन करें बस एक चाय की कमी है। अब देखें अगर कोई होटल आएगा तो चाय पियेंगे, लेकिन मैंने सोचा अपना व्लॉग एंड कर दूँ, घर पे जाके सिलेंडर पे बनाएंगे, वरना घर जाके बनाएंगे सिलेंडर पे। चले अब मैंने सोचा अपना व्लॉग एंड करती हूँ। व्लॉग एंड करने से पहले थोड़ा सा इंजॉय हो जाए। ओ होटल आ गया, क्या लग गया? बट बिलाल भाई नहीं रोकेंगे। क्या हो गया? होटल आया था ना, क्या आ रहा था? तेरा बकरा मेरी गाय, हाय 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 हाय। ओके तो वीवर्स अपना ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर। प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। अगर मेरा व्लॉग पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट